जय हिंद मित्रों। जैसा कि हम सब जानते हैं कि अभी भी कोरोना का प्रकोप है और मौसम में परिवर्तन हो रहा है। इस कारण से व्यक्तियों को खांसी या जुकाम होता है, जो लंग्स में जिसको निमोनिया बोलते हैं, या खांसी चल रही है या बार बार खकार आ रही है, तो बहुत बढ़िया देसी तरीका है। हमारे सबके घर में सामान अवेलेबल है। एक कुकर लें, कुकर की सीटी निकाल दें, कुकर में 2 से 3 गिलास पानी डालें, उसके अंदर सामग्री के रूप में आप गुड़ डाल दें, अजवाइन डालें, जीरा डालें, काली मिर्ची, लौंग, तुलसी का पत्ता, चाय पत्ती, अदरक, लहसुन, हल्दी, गुड़। फिर से एक बार रिपीट कर लेना आप लोग देख के। ये सारा डालें, कुकर का ढक्कन लगाएं, धीरे धीरे उसको उबालें। करीब करीब 2 से 2.5 मीटर या फिर 6 से 7 फीट पाइप, जो पानी अपन सिंचाई करते हैं, 1/4 इंची का या 1/2 इंची का पाइप लें और आराम से 2 व्यक्ति मिलके एक हाथ से ऐसे कुकर पे लगाएं। गर्मी को ध्यान में रखते हुए मुंह से लगाएं ऐसे। दिन में 2 से 3 बार करें, थोड़े थोड़े आराम से, तो आपको बिल्कुल आराम मिल जाएगा। जो कब्ज जमा हुआ है वो भाप के द्वारा गर्मी से, और जो अपन ये गर्म चीज़ें की भाप ले रहे हैं, तो इससे बिल्कुल आपको आराम मिलेगा। ठीक है, आजमा के देखिए, घबराने की आवश्यकता नहीं है। थैंक यू।